त्याच्यामध्ये साथ दिलेली आहे आणि आमच्या काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी त्याच्यात साथ दिलेली आहे त्याच्यामुळे हा एक नंबरचा आकडा आम्हाला गाठण्यामध्ये शक्य झालेला आहे आता त्याच्यावरची चर्चा होऊ शकत नाही माझा मुद्दा एवढाच आहे की जे काही जनतेने आम्हाला सगळ्यांना सांगितलेलं आहे ते आम्ही या मतदानाच्या रुपाने आम्हाला कळलं पाहिजे आता चार महिन्यातच विधानसभेच्या निवडणुका आहेत त्या निवडणुकामध्येही आम्हाला पुढे जायचं आहे काँग्रेस पक्षाची भूमिका आहे की आम्ही सगळे मिळून आम्ही राज्यामध्ये पुन्हा एकत्रित सरकार आणावं महाविकास आघाडी म्हणून असं आमची इच्छा आहे आणि त्यासाठी आमचा प्रयत्न पण आहे पण जे काही जागा वाटपामध्ये काही गडबडी होतात त्याचाही अंदाज सगळ्यांनी घेतला पाहिजे आणि त्याच्यातून योग्य मार्ग काढून मेरिटच्या आधारावर हो। जे काँग्रेसने पहिलेच सांगितलं होतं की मेरिटच्या आधारावर हो निर्णय व्हावेत ती भूमिका आमची होती ठीक आहे जे आता झालं त्याच्यावरची चर्चा मला आता करायची नाही पण विधानसभेमध्ये आम्ही सगळेजण बसून पुन्हा चांगले निर्णय करू असं माझा विश्वास आहे क्या उसकी वजह से जनता ने ये अपना निकाल दिया आंदोलन की तरफ से और लगातार कांग्रेस ये कह की महाराष्ट्र के भीतर जो चल रहा उससे ज्यादा भयानक पूरे देश भर में चल रहा है वो सारी चीजें जनता तक पहुंचा पाए और बीजेपी को कहीं कहीं निगेटिव हुई क्योंकि बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में समाजों ने झगड़ा लड़ा देखो झगड़ा लड़ाने में तो बीजेपी की उस है मराठा ओबीसी का झगड़ा महाराष्ट्र में उन्होंने लड़ाया धनगर आदिवासियों का झगड़ा लड़ाया कितनी कौमों के झगड़े लड़ाया उसका जवाब तो उनको ही देना है झगड़े हमने नहीं लड़ाए सत्ता तुम्हें तो वो लोग बैठे सत्ता में बैठकर अपनी गलती करने का अपनी झगड़े लड़ाना और लोगों के मूल इशू को डाइवर्ट करना महंगाई के बारे में बीजेपी ने क्यों बात नहीं की कि? किसानों के बारे में नरेंद्र मोदी ने क्यों बात नहीं की बेरोजगारी के बारे में क्यों बात नहीं की गरीब लोगों के बारे में क्यों नहीं बात की आखिर ये सब सवाल का जवाब जनता मांग रही थी लेकिन बीजेपी खुद की प, जनता के पैसे से जाहिरात देकर मीडिया के माध्यम से लोगों में एक परफेक्शन बनाने की कोशिश कर रही थी और इसलिए मैंने शुरुआत में कहा कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता बड़ी होती है जनता मालक होती है हम पांच साल के नौकर लोग होते हैं और जिस तरह से वो लोग सत्ता में बैठे हुए लोग मालक के तरह यहां व्यवहार कर रहे हैं राज्य और देश को बेच रहे हैं उसका जवाब लोगों ने वोट के माध्यम से दिया है कि मालक हम लोग है तुम लोग नहीं है और ये जवाब दिया है और उसका परिवर्तन की ये लहर तो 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 है बिल्कुल हमारे कांग्रेस कार्यकर्ता का भी मानस वही है और देश की जनता का भी वही मानस है राहुल गांधी जी देश के प्रधानमंत्री बने बने और आप जो मैंडेट आया है और आपको सबको पता है कि गांधी परिवार मैंडेट के बाद भी हमारी नेता सोनिया गांधी जी ने एक बार नहीं दो बार हमें मैंडेट मिला लेकिन प्रधानमंत्री बनने का सोनिया गांधी जी को चांस था आज भी जो मैंडेट आया है उसके आधार पर हम देश के नेताओं को भी अपील करेंगे जो इंडिया आगाड़ी में है और जो भी हमको सपोर्ट करेंगे राहुल गांधी जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए उनमें मदद करना चाहिए एक अच्छा नेतृत्व देश में प्रधानमंत्री के रूप में जो आज लो, लोगों की पसंद है वो बनना चाहिए कांग्रेस का कार्यकर्ता करके मेरी भावना है और हमारे दे, देश के करोड़ों कार्यकर्ता की भावना है तो इसी से जुड़ा हुआ मेरा सवाल है कि इंडिया अलायंस जो है वो नीतीश कुमार जी को डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर पद देने का विचार कर रही है तो राहुल गांधी जी को सपोर्ट करने के लिए तैयार करती है आपको लगता है कि नीतीश जी को इंडिया अलायंस में वापस आ जाए देखो अभी हाईकमांड के लेवल की ये बात है और नीतीश जी से मेरी भी पहचान है लेकिन ये लेवल वो लेवल पे बात होगी हाईकमांड के लेवल पे बात होगी तो मुझे लगता है कि वो लेवल पे अब क्या चर्चा चल चर रही है आज ही उसमें मीटिंग होगी शायद जो भी होगा अच्छा होगा देश के हित होना देश के हित में होना चाहिए और आपने देखा होगा कि कल देश के पूर्व जस्टिस जो हाईकोर्ट में थे जो सुप्रीम कोर्ट के थे जो आठ जस्टिस ने माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी को एक खत लिखा कि देश में इस बार जो पार्लियामेंट आएंगी वो हंग पार्लियामेंट रहेंगी ऐसा अंदाजा उनने कल ही रखा था और राष्ट्रपति जी को उन्हें खत लिखा था राष्ट्रपति जी ने इनके नेतृत्व में जो अभी हंग जो पार्लियामेंट आती कि जो सरकार है उसी को चलाने को देते और फिर वो करते हैं तो इसलिए उन लोगों ने खत में लिखा था कि इनके नेतृत्व में नहीं रहना चाहिए आपके नेतृत्व में रखें या कुछ आप बॉडी बनाए अलग से लेकिन नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में नहीं रहना चाहिए कि कल ही देश के पूर्व जजज ने एक लेटर माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी को लिखा है और वो भी माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी ने उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए ये भी हमारी कांग्रेस के नतीजे आए हैं उसके बाद एनडीए अलायंस में कितनी पार्टियां जो बीजेपी के साथ रहेंगी आप समझेगा आप अभी तो खेला शुरू हुआ है आप आप देखें अब केंद्रीय तपास यंत्रणा कितना कार्यकर्ता काम करता है और क्या होता है वो आगे आगे पता लगेगा तो इसलिए आज मैं उसमें अंदाज नहीं बनाऊंगा मैं मेरे राज्य के जो स्थिति थी मैं उससे अवगत कराया और यही मैंने आपको कहा कि हम कांग्रेस कार्यकर्ता महाविकास सगड़ी के कार्यकर्ता और महाराष्ट्र की जनता का जो प्रेम हमें मिला है जो प्यार मिला है आ, बिल्कुल हम उनके ऋणी हैं और हम बिल्कुल उनको चाहिए वैसा राज्य हम बनाएंगे ये विश्वास उनको देते हैं आगी, अभी आगी, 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 आमचं सरकार राहुलजींनी सांगितलं की आमचं सरकार देशात आलं तर आम्ही अग्निवीर व्यवस्था जी योजना आहे मिटली ती आम्ही बंद करू त्या अग्निवीर योजनेमध्ये पेन्शन पण नाही आणि शहीदाचं दर्जा पण नाही त्यामुळे राजकीय व्यवस्थेमध्ये सुद्धा नरेंद्र मोदीजींनी अग्निवीर योजना आणलेली होती आता या अग्निवीर कोण कोण फसतात आहेत તેચા પર બગું અતા કાય માર્ગ કઢાય છે ના અધિક જનતાને ફાયદો હોગા ફટાકડા ફટાકડા 250 હોગા દેખો રાહુલજી કા જો વાદા હે વો ગેરંટી કે સાથ થા ઓર વોરંટી કે સાથ થા ઓર રાહુલ રાહુલજી કા વાદા કે મુકાબલા નરેન્દ્ર મોદીજી કે ગેરંટી સે નહીં હો સકતા ક્યોકી વો જુમલે બાસ થા યે ફરક દેશ કી જનતાને સમજા ઓર ઇસલી યે પરિવર્તન કી લહરાઈ

या निवडणुका हुच दिल्या नाही म्हणजे ज्यांना लोकशाही मान्य नवकर येते असं अंदाज येते आहे तर काही नाविन्य होणार नाही आहे ते, ते होणारच आहे जिथं तिथं भ्रष्टाचार आता भ्रष्टाचाराचं सिरीज आम्ही या सरकारचं उघडणार आमचा जो सगळे पेपर आहेत अपडेट आहे माहितीच्या अधिकारात जोडलेली कागदं आहेत शेतकऱ्यांच्या नावाने कसा भ्रष्टाचार केला रस्त्यांच्या नावाने कसा भ्रष्टाचार केला नदीचा कचरा काढण्यामध्ये कसा भ्रष्टाचार केला हे सगळे कागदपत्रे आमचा जो माहितीसहित आहे आम्ही त्याचं एक सिरियल चालवणार आहोत की भाजप आणि भाजपसोबत असलेली लोकं हे एकत्रित का आले होते राज्याची तिजोरी आणि महानगरपालिका नगरपालिकांच्या जिल्हा परिषदच्या तिजोऱ्या कशा लुटायच्या त्याच्यावरचे सगळं कागदापत्रासहित आम्ही आता पुढच्या काळात येणार आहोत आता लोकसभेच्या निवडणूक होत्या ते राष्ट्रीय याच्यातल्या होत्या म्हणून या याच्यामध्ये आम्ही ह्या चर्चा आणल्या नाही त्यामुळे आता पुढचं जेव्हा आता दोन चार दिवसानंतर काँग्रेस पक्षाच्या वतीनं आताच जे राज्यातलं जे सरकार आहे ते कसं भ्रष्टाचारी आहे शेतकऱ्यांच्या टाळूवरचं लोणी कसं खाते आहे तरुणांच्या टाळूवरचं लोणी कसं खातात हे सगळे ज्या सगळ्या चित्र आम्ही लोकांच्या समोर आम्ही आण आम्ही त्यांच्यावर काहीच प्रतिक्रिया देत नाही काँग्रेसने त्यांच्याबद्दलची कुठली प्रतिक्रिया द्यायचं नाही ठरवलेलं खूप सारा बदल आहे तुम्हाला सांगितलं की अभि तो खेला सुरू आहे बिलकुल आहे राहुलजीने कहाता की बाय बाय मोदीजी बाय बाय मोदीजी जनता को हम खटाखट -खड़ देंगे ऐसे बोले तुम तो मुट्ठी भर लोगों को देते हैं, हम जनता को देने वाले तो बराबर हो गया विदाई होगी इससे विधानसभा में कांग्रेस का मुख्यमंत्री बनने की उम्मीद बढ़ी इसका जवाब मैं अभी नहीं दूंगा <laughs>

कहिड़े सभु कुझु